अगर आपको चीज पसंद है तो ये कोरियन चीज डॉग की रेसिपी लाइफ में एक बार तो आपको ट्राई करनी ही पड़ेगी। सो लेट्स मेक इट। सबसे पहले आउटर कोटिंग के लिए ईस्ट, वार्म वाटर एंड शुगर डाल के थोड़ा सा दही डालेंगे, देन उसमें मैदा एंड कॉर्न मिल डालकर थोड़ा सा सॉल्ट डालकर एक बैटर रेडी कर लेंगे, कुछ थिक कंसिस्टेंसी का, कुछ इस तरह। एंड देन द ओरिजिनल मोज़रेला लेकर उसके लंबे लंबे स्ट्रिप्स कट कर लेंगे एंड वुडन स्कीवर्स की मदद से इसको इंसर्ट कर लेंगे। एंड देन जो बैटर रेडी किया था उस पर डिप करके ब्रेड क्रम्स में अच्छे से कोट कर लेंगे एंड गर्मा गर्म तेल में फ्राई करेंगे अंटिल गोल्डन ब्राउन एंड वेरी क्रिस्पी। फिर उसमें थोड़ी सी